बसम व्य वर्कू यूजली मैं इतने क्विक वीडियो नहीं बनाता मसरूफ़ीत की वजह से मगर कल मैंने एक, कमेंट पढ़ा एक बच्चे का और मुझे बहुत अच्छा लगा कि नई नस्ल नई जनरेशन सोचने समझने की सलाहियत रखती है और उस पर सवाल करती है गौर वफ़िक्र करती है एक बच्चे ने यह सवाल उठाया कि कैद अज़म पोर् खाते थे और इसको बहुत तवातुर के साथ पाकिस्तान के अंदर बोला जाता है और इस झूठ को फैलाया जाता है ये टॉपिक मैंने बहुत आगे के लिए रखा था कैद अजम की जिंदगी के हवाले से नाइनटीन के बाद क्योंकि मैं एटीन पे में जाकर रुक गया हूँ जिस वक्त कायदेजम रहमत ला इंग्लैंड से वापस आए थे कराची मगर वो अभी कराची से बम्बई नहीं गए थे मगर यह सवाल आ चुका है तो इस सवाल का जवाब देना अब मैं समझता हूँ कि जरूरी है क्योंकि ये झूठ तवातुर के साथ फैलाया जा रहा है और इतफाक की बात थी कि दो तीन दिन पहले भी मैंने ये झूठ किसी और के मुँह से टीवी पर सुनाया और मुझे बे इम्तिहान गुजरा याद रहे कि बहुत सारे लोग पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान से बाहर दीन और दुनिया के हवाले से चाहते ही नहीं है कि वो आप या नए बच्चे या नई नस्ल नई जनरेशन सोचने समझने की सलाहियत रखे बस वो जो बताएं बस वही सही है और इसके अलावा उस पर कोई क्रॉस क्वेश्चन ना करें उसको सोचे नहीं बस उसको सच माने जो उन्होंने कहा है ये पीछे की जनरेशन में मेरी जनरेशन तक होता आया है और अब भी हो रहा है बहुत सारे लोग अब भी रेफरेंसेस देने के बावजूद भी सच मानने को तैयार नहीं होते हैं क्योंकि मेरे रेफरेंस देने ही एक मेरी तरह के बहुत सारे लोग जो पाकिस्तान से उनत रखते हैं मोहब्बत रखते हैं ये कायदे अजम से मोहब्बत रखते हैं सच को सच और झूठ को झूठ मानते हैं कायदेम बशर थे उनके अंदर भी खामियां ज़रूर थी मगर इसका मतलब ये नहीं है कि झूठ को तकवीत दी जाए और झूठ को ही सच कहा जाए झूठ बहुत ज्यादा फैला दिया गया है और चाहे मैं कितने ही रेफरेंसेस दे दू इसका मतलब ये नहीं होगा कि झूठ का साथ देने वाले लोग खत्म हो जाएंगे क्योंकि दिमाग बंद हो चुके हैं लोगों के वो वही सोचना समझना चाहते हैं जो उनको पढ़ा दिया गया है जो उनके अंदर लिख दिया गया है वो उसी को सच मानते हैं और वो मानते रहेंगे जब तक कि वो खुद कोशिश नहीं करेंगे तो क़ायदे अजम के शूर खाने के हवाले से मैं अब इस मामले को खोलता हूं और पूरी कोशिश करता हूं कि आसान तरीन अल्फ में जल्दी जल्दी बताऊँ और कम वक्त में वीडियो बना दूं और इस पे आपकी क्या राय होगी प्लीज़ मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि आपके कमेंट्स से मेरी भी इसलाह होती है और मैं भी तनकीद बरए असलाह को पॉजिटिव वे में लेता हूँ उस पर मैं अपनी सोच विचार को अड़ा नहीं लेता कि नहीं जी मैं ही सच कह रहा हूँ और आप सच नहीं कह रहे आप मुझ पर तनकीद जरूर करें मगर अल्फाज का चुनाव बेहतर रखें और थैंक यू उन लोगों का जिन्होंने पिछली वीडियो के ऊपर तनकीद की मगर अपने अल्फाजों को काबू में रखा तो तनकीद बर असलाह बहुत अच्छी होती है वह मैं भी सहता हूँ मुझे भी अच्छी लगती है और मैं उस पर गौर व करता हूँ कि क्या वाकई ऐसा ही है मगर एक रिक्वेस्ट ये कि तनकीद बर असलाह करते हुए आप रेफरेंस जरूर दिया कीजिए क्योंकि बहुत सारी बात रेफरेंस लेस होती है तो वो मजा नहीं आता मोहम्मद अली करीम मर्चेंट बम्बई में 1900 के अंदर पैदा हुए उनको अपने इस खानदानी नाम मर्चेंट से बेानतहा नफरत थी वो बिल्कुल इस नाम को पसंद ही नहीं करते थे वो गुजराती इस्माइली ख्वाजा फैमिली के अंदर पैदा हुए जब थोड़े से वो सोचने समझने की सलाहियतों में पहुँचे क्योंकि बचपन में ही जब वो पाँच साल के थे तो उनकी वालदा की डेथ हो गई थी और उन्होंने बहुत अजीब से अंदाज़ में जिंदगी गुजारी है जिस वक्त उनकी सोचने समझने की सलाहियतें बेहतर हुई यानी वो थोड़ी आलम शूर में पहुंचने लगे तो उन्होंने अपना नाम मर्चेंड निकाल के फेंक दिया और अपने दादा का पैट नाम छागला रख लिया बाद में ये एम सी छागला के नाम से बहुत मशहूर हुए और इनका शुरू हुआ 1948 के बाद छागला साहब की जिंदगी के बारे में बताना इसलिए जरूरी है क्योंकि हमारे बहुत सारे लोगों को इनका नाम भी नहीं पता होगा मगर हिंदुस्तान में नो डाउट कि वो लोग अपनी तारीख में अपने पसंदीदा लोगों को हमेशा ज़िंदा रखते हैं इस्माइली ख्वाजा मुसलमान घराने में पैदा होने के बावजूद एम सी छागला एग्नोस्टिक थे वो एक खुदा पे यकीन ही नहीं रखते थे इसकी क्या वजूहत थी मुझे नहीं मालूम और ना मुझे इसमें पढ़ना है 1918 में वो बरतानिया आला तालीम के सिलसिले में गए और वहाँ से उन्होंने लॉ की डिग्री ली 1922 में वो वापस बम्बई पहुँचे यानी हिंदुस्तान आए और उसके बाद उन्होंने नौकरी के लिए इधर उधर बम्बई की सड़कों का नापना शुरू किया यानी वो लॉयर बन तो इंग्लैंड से आ गए थे मगर उनको अब चाहिए था कोई चैम्बर किसी सीनियर का ताकि वो अपनी प्रैक्टिस को शुरू कर सकें कैद आजम रहमत भी जिस वक्त इंग्लैंड से मुंबई आए थे वाया कराची तो उनको भी ये बड़ा सख्त टाइम देखना पड़ा था और कैदे आजम भी अगले तीन साल तक उनके पास कोई केस नहीं था और उन्होंने बहुत मुश्किल टाइम में गुजर बसर शुरू की थी और यह बात हैदे आजम रहमत तक उनके हालात बहुत टाइट थे एम सी चाकल शातिर दिमाग भी थे और मफाद परस भी थे क्योंकि उनकी जिंदगी पे अगर आप थौरली नजर डालेंगे और जो हिस्ट्री का तालब इम होगा और जो साइकोलॉजी पढ़ा होगा वो फौरन समझ जाएगा कि इन्होंने किस तरह अपने मफाद को हमेशा मद्देनजर रखा है एक आम इंसान भी मफाद को मद्देनजर रखता है मगर इनके मामला एक कदम हमेशा आगे रहे हैं यहाँ पे मैं ये बताता चलू कि जिस वक्त ये बरतानिया से वापस आ रहे थे तो इन्होंने कृष्णा मैनन से अपना वास्ता जुड़े रखा और उसके नेटवर्क में शामिल रहे और इस नेटवर्क का फायदा इनको 1947 के बाद हुआ कृष्णा मैनन एक अलग हस्ती है और उनके नेटवर्क उसके लिए आपको उनकी हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी मैं उस तरफ नहीं जाऊंगा क्योंकि बात और टारगेट हमारा क़ायदे अजम के हवाले से के के है कियद अजम के ऊपर बहुत आने लगी हैं जैसा कि मैंने अभी बताया कि छागला बरतानिया से आने के बाद मुख्तलिफ सीनियर वकीलों के चैम्बर्स में घूमते फिरते रहे और याद रहे यहाँ पे हिंदुस्तानी वकील ना होने के बराबर थे गोरे वकील ज्यादा थे जो कि सीनियर पोजिशन्स पे मौजूद थे एम सी छागला बहुत परेशान रहे याद रहे कि फाइनेंशली ये बहुत स्ट्रांग फैमिली थी तो इसलिए इनको इतना ज़्यादा फाइनेंशली प्रॉब्लम्स नहीं थी जैसे कि कैद आजम रहमत ने देखी थी क्योंकि उनके वालिद का कारोबार उस वक्त डूब चुका था और ये अकेले मुंबई में थे और अकेले जद्दोजहद कर रहे थे तो एम सी छाग्ला उस वक्त भागते दौड़ते रहे सीनियर्स के चैम्बर्स में जाते रहे कोई इनको नहीं पूछता था ये घूमते फिरते ख्वार होते हुए गोरों के दरवाजों को खटखटाते हुए पहुंचे किसी तरह रहमत के चैम्बर में जो उस वक्त मुंबई के टॉप वकील थे और ये टाइम है नाइनटीन ट्वेंटी टू का कायद आजम रहमत उस वक्त तक कई के केसेस को लड़ चुके थे और किसी केस को नहीं हारे थे और कायदेजम रमत का ये रिकॉर्ड है कि अपनी जिंदगी में यानी अपनी मौत तक उन्होंने जितने भी केसेस लड़े हैं उसमें वो कोई भी केस नहीं हारे हैं ये ट्रैक रिकॉर्ड में क्यों बता रहा हूँ? इसकी वजह मैं आपको आगे बताऊंगा तो किसी तरह ये भागते दौड़ते थके खाते हुए कैदे आजम के चैम्बर में पहुंचे और कैदे आजम को इनमें अपना ही वजूद नजर आया कि वो किस तरह परेशान होते थे इनकी परेशानियों में कैद अजम को अपना एटीन नाइनटी सिक्स के बाद का दौर नजर आया तो कैद अजम रमत ने इन पर एहसान किया और इनको अपने पास बतौर जूनियर वकील रख लिया तो इन्होंने ज्वाइन कर लिया था यानी कि दूसरे अल्फाज में ये कहें कि इन्होंने क़ायद अजम रहमत ल चैम्बर को ज्वाइन कर लिया था बतौर जूनियर वकील और क़ायदे अजम के सेक्रेटरी के तौर पर और अगले सात साल तक यानी 1929 तक ये कैद अजम के साथ ही रहे एम सी छागला भी पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व होने लगे थे और कायदे को इस पर कोई एतराज नहीं था हम थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं और 1973 में पहुंचते हैं क्योंकि 1948 एम सी छागला हिंदुस्तान और पाकिस्तान के पार्टीशन के बाद बम्बई हाई कोर्ट के जज बन चुके थे इसकी भी एक स्टोरी है वो मैं अभी आगे बताता हूँ एम सी छाग्ला ने अपनी रिटायर्ड लाइफ के अंदर जब वो काफी बूढ़े हो गए थे यानी तिहत्तर साल की उम्र में उन्होंने एक किताब लिखी रोज दिसंबर और इस किताब को लिखने में इनकी मोहनत इनके बेटे इकबाल ने की थी लोगों की जुबान जद आम पे तो सिर्फ यही मशहूर है कि कियद अजम पोर्क बहुत शौक से खाते थे मगर इसकी रेफरेंसेस क्या हैं ये अमूमन लोगों को नहीं पता ये रेफरेंसेस मैं आपको अब बताता हूँ बल्कि इससे आगे बढ़ के मैं आपको तीन चीजें और बताता हूँ जो इसी रोज इन दिसंबर में इन एम सी छागला ने लिखी थी अब यहाँ पर यह बात सादक आएगी जो हजरत अली रजी तन उनका कॉल है कि जिस पर एहसान करो उसके शर से भी बचो एमसी छागला इनकी इसी किताब के अंदर ये बात कायदेज़म के हवाले से लिखी गई थी जो कि बाद में 1973 के बाद ज़मान जबान आम हुई है इससे पहले तो कभी ये बात थी ही नहीं और ना कभी मामला किसी भी ने चाहे वो हिंदुस्तान के हों या पाकिस्तान के हों किसी ने ये बात नहीं लिखी एम सी छागला ने लिखी जो कि समझ से बाला तर है मैं इस शुअर खाने वाली बात पर तफसील से जाने से पहले दो चीजें और बताता हूं वो अपनी किताब में दावा करते हैं जिन्हें वॉज अ गुड एडवोकेट बट हैड पुअर नॉलेज अबाउट द लॉ कैसे मुमकिन है इन्होंने सिर्फ सात साल गुजारे हैं 1922 से 1929 तक और उस वक्त वो बम्बई के टॉप वकील थे और गोरे भी उनसे सलाह मशवरा करते थे यानी दूसरे गोरे लॉयर्स भी उनसे सलाह मशवरा करते थे एब याद रहे कि अगर उनकी पुअर नॉलेज थी जिस वक्त उन्होंने खुद साख्ता एग्जाइल अख्तियार की थी और लंदन में बरतानिया में जाकर रुक गए थे तो बरतानिया में उन्होंने प्राइवरी काउंसिल के अंदर काम किया था बतानिया में रहते हुए ये क्या ऐसे ही चले गए थे वहाँ पे कॉमन सेंस की बात है ये मैंने अभी इस बात का तोड़ दिया है ये मैंने अभी एक बात बताई है इनकी किताब की ये चार बातें हैं कम से कम इसमें मैंने अभी एक बताई है दूसरी की तरफ आते हैं जिन्हा रिफ्यूज टू तो हेल्प इन इन हिज कैरियर इवन द ही न्यू दैट ही वॉज स्ट्रगलिंग फाइनेंशली एक अमीर कबीर घराने का लड़का स्ट्रगलिंग कर रहा था कैसे क्या उनको मालूम नहीं था कि कायद आजम जैसा उसूल पसंद बंदा जो कि कतई तौर तो पर नेपोटिज्म के खिलाफ है उसूली बंदा सख्त मौकफ रखने वाला तो उन्होंने कैसे इनके पास सात साल गुजार लिए और ये किस तरह ये अपने आप को इतना काबिल बना गए कि ये मुंबई कोर्ट के जज की सीट तक पहुंच गए इसकी भी एक कहानी वो मैं इसी वीडियो में ही बताऊंगा। इनकी यही किताब थी जिसने कायद अजम की शख्सियत में ये तबाही फेरने की कोशिश की और अफसोस ये है कि हमारे पढ़े लिखे जो अपने आप को दानश्वर कहते हैं वो इस मामले में क़ायद अजम की शख्सियत को घसीटने की करते हैं मेरे पास दर्जनों मिसालें हैं जिसमें मैं क़ायदे अजम की शख्सियत पर इस्लाम पसंदी को मैं प्रूव कर सकता हूँ और इसके अलावा वो जिस तरह धक्के खाते हुए आए थे तो क़ायदे अजम ने क्या उनको सपोर्ट नहीं किया था जब उनको कोई भी नहीं पूछ रहा था तीसरा वाक़ वो अपनी किताब में ही लिखते हैं कि ये अपने ऑफिस में बैठे हुए थे यानि कैद अजम रमत अपने चैम्बर में थे तो ये भी वहीं बैठे हुए थे वो दौर था 1923 का और उस वक्त लेजिसलेटिव असम्बली के इंतबात होने वाले थे इनका दावा है कि उस वक्त रती जिना यानि कैद अजम की वाइफ इनके ऑफिस में आई क़ैद अजम के लिए अपनी मोहब्बत में हेम सैंडविचेस बना के लाई यानी कि सूअर के गोश्त के सैंडविचेस बना के लाई और उन्होंने आके कैद अज़म को बड़े खुशी खुशी बताया कि जे मैं आपके लिए आपके पसंदीदा हेम सैंडविचेस बना के लाई हूँ तो क़ायदे अजम रहमत ने उनको कहा तुम्हें तो मालूम है कि मैं मुस्लिम सीट से खड़ा हो रहा हूँ जब लोगों को पता चलेगा कि मैं ये खा रहा हूँ तो क्या मैं ये इलेक्शन जीत सकूँगा ये कैद अजम रति को कह रहे हैं अकॉर्डिंग टू द छा आप मुझे ये बताएं क्या सोचने समझने वाले लोग क्या पैदल हैं उस जमाने में तो चलो समझ में आता है कि सेवनटीज एटीज नाइन्टीज में तो लोगों ने ये इस को एक्सेप्ट कर लिया होगा मगर तो खुद सोचें कि किसी को क्या पता कि कौन क्या खा रहा है और छगला बैठा हुआ तो कैदे अजम इतने बेवकूफ थे अगर वो सुकोल्ड खाते थे ऐसा नहीं है ये झूठ है साबित करता हूँ कैसे इसी तरह यही छागला बतौर सेक्रेटरी इसी जमाने में यानी इस इलेक्शन के ही जमाने में मुंबई रेस्टोरेंट के अंदर बैठे हुए थे और उनके बकौल के जी हम लंच के लिए वहाँ पे गए हुए थे और कैद आजम ने हैम सैंडविचेस मंगवाए थे और मैं वहाँ पे बतौर सेक्रेटरी उनके साथ लंच पे मौजूद था इनके बकौल के जिस वक्त हम खाना स्टार्ट ही कर रहे थे तो एक मुसलमान बूढ़ा आदमी अपने एक नौ दस साल के बच्चे के साथ वहाँ पर आया और जिना साहब से वो मिलने लगा और उनसे बहुत खुश से करने लगा बच्चा शायद भूखा था तो उसने बग़ैर कहे यानी मोहम्मद अली जिना की प्लेट से वो पोर्क सैंडविच उठा के उस बच्चे ने बगैर पूछे खाना शुरू कर दिया तो काद अजम ने एम सी छागला की तरफ़ देखा मगर कुछ नहीं कहा उन दोनों की रुख्सती के बाद कादे अज़म ने यानि मोहम्मद अली जिना ने छागला को डांटना शुरू किया कि तुमने इस बच्चे को रोका क्यों नहीं कि ये पोर्क सैंडविच खा रहा है यानी ये हराम खा रहा है तो के अल्फाज हैं मुझे फैसला करने में शदीद मुश्किल हो रही थी कि मैं इलेक्शन में जिना को हारने दू या बच्चे को गुनाह करने से बचा लूँ लिहाजा मैंने जिना के हक में फैसला किया क्या कायद अजम खुद नहीं रोक सकते थे क्या कायद अजम का सख्त उसी मौकफ़ किसी को नहीं पता था क्या कायद अजम रोक टोक करना नहीं जानते थे वो स्ट्रेट फॉरवर्ड कितने थे सबको पता था और किसी को भी कहीं भी रोक सकते थे कहीं भी रोक देते थे बचकाना बात है कि उन्होंने छागला साहब को ही क्यों डांटा नॉन सेंस हंड्रेड परसेंट नॉन सेंस जो बात समझ में ही नहीं आती वो किस तरह की बात ये इन्होंने की है मैं एक बात यहाँ पे बताता चलूँ कि छागला साहब की पूरी हिस्ट्री मैंने पढ़ी है बहुत अच्छी तरह जानता हूँ बहुत अच्छी तरह उनके टाइम लाइन टाइम फ्रेम्स को जानता हूँ उनके बारे में कौन क्या लिखता है सब जानता हूँ एनडीटीवी ने इस पे बड़ा काम किया है इंडिया की वो भी मुझे इल्म है मैं अपने सोचने समझने वाले लोगों को ये बात थोड़े से आगे फर्दर बता दूं क्योंकि उनको तो सिर्फ ये एक बात पता थी ज्यादा से ज्यादा रत्ती जना वाली बात पता होगी दो पता होगी मैंने तो चार बताई हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि एक कायद अजम रहमत अंडर में काम तो करते थे मगर इनका हिसाब किताब एक मख्त डायरेक्शन में ही चलता था जिस कायद अजम रहमत लिन के अख्तलाफ होते थे नेहरू रिपोर्ट जिस वक्त आई है यानी नाइनटीन में जिस वक्त नेहरू ने अपनी रिपोर्ट दी है जिस वक्त अंग्रेज निकलने वाले थे हिंदुस्तान से तो उस वक्त हुआ यह था कि नेहरू की रिपोर्ट को कायद अजम ने यानी मुस्लिम लीग ने रद्द कर दिया था कायद अजम रमत ने जिस वक्त नेहरू रिपोर्ट का रद्द किया है और अपने चौदह निकात मुस्लिम लीग की तरफ से दिए हैं तो उसके बाद एम सी छागला साहब कायद अजम के ख़िलाफ़ होते चले गए और उन्होंने कायद अजम को नाइनटीन ट्वेंटी नाइन में खैरबाद कह दिया था और उनके ख़िलाफ़ जाके खड़े हो गए थे यानी एम सी छागला कायदे आजम के अपोनेंट बन चुके थे अपोनेंट मतलब सियासी हरीफ बन चुके थे और वो जाके खड़े हो गए थे नेहरू के साथ सबका हुक होता है कि वो किसी दूसरी सियासी जमात को ज्वाइन कर ले और ठीक है एम सी छागला साहब को पसंद नहीं थे कायदे आजम की का रवैया उनकी सख्त मौकफ़ उनका असूली मौकफ़ नेहरू साहब के साथ चले गए थे मगर उन्होंने 1973 में जाके जिस वक्त अपनी सवानह हयात लिखी है यही रोज इन दिसंबर और 1973 के बाद ही कैद अजम की किरदार कुशी इस हवाले से की गई इससे पहले तो ये थी ही नहीं ना हिंदुस्तान के किसी ऑथर ने लिखी ना पाकिस्तान के किसी ऑथर ने लिखी चलो पाकिस्तान वाले उनकी फेवर में नहीं लिखते चलो मान लिया कि पाकिस्तान के स्टेब्लिशमेंट ने ऐसा करने नहीं दिया मगर हिंदुस्तान में तो ये पहले लिखी जाती ना तो क्या सिर्फ एम सी छागला ही वाद शख्स है जिनके सामने ये पोर्क वाला मामला आया और कायदेजम का मामला ऐसा हुआ ही नहीं क्या खान ऑफ कल्लात वाला मामला किसी को नहीं पता ने खान ऑफ कल्लात से जिस वक्त मुलाकात की थी और वहां पे उनके साथ जो कई कबायली सरदारों के सामने एक मामला हुआ था तो खान ऑफ कल्लात और उनकी दीगर सरदारों के उनको उन्होंने बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड होकर डांट दिया था कि मेरी मर्जी कि मैं अपने खाने पीने की चॉइस में कुछ भी करूँ तो वो यहाँ पर लोगों के सामने क्या डरते नॉन ऐसा नहीं हुआ था ये इन्होंने अपने पास से बात घड़ी है उनका उनकी किरदार कशी की है ये मैंने आपको रेफरेंस दे दिया अगर आप चाहें तो ये आप किताब उठा के पढ़ लें और ये सारे शोषे इन्होंने लिखे अब मैं आपको यहाँ पे एक पॉइंट और बता दूँ लियोनार्ड स्टोन बम्बई हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे 1947 के वक्त यानी 1948 तक जिस वक्त ये मामला चल रहा था तो मिस्टर स्टोन कायद अजम के भी कुछ मामला में खिलाफ थे मैं उनके उनके साथ नहीं खड़े थे मगर कायद अजम के रुतबे को जानते थे और वो कायद अजम के साथ उनके चैम्बर वाला मामला एक हुआ था कि कियद अजम काफ़ी अरसे तक वो प्रैक्टिस उन्होंने नहीं की थी तो मगर उस हाई कोर्ट में उन चैम्बर उनका मुस्तकिल चल रहा था ऐसे कुछ नाम था मेरे जहन से नाम निकल रहा है मैं यहाँ लिख दूँगा नाम वो देख के तो वो उस चैम्बर को संभालते थे वो उसका रेंट देते थे बाकायदा मगर मिस्टर स्टोन यानी कि चीफ जस्टिस मुंबई हाई कोर्ट उन्होंने कैद अज़म को कहा कि जी आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो उसको खाली कर रहे हैं तो कैद अजम ने उसको फिर खाली भी किया जिस वक्त ये एम सी चागला अपनी कोशिशों में लगे थे फोर्टी सेवन हो चुका था अलग अलग मुल्क बन चुके हैं तो चागला साहब जो कि ऑलरेडी कांग्रेस के साथ शामिल हो चुके थे और कायदे अजम के साथ कोई उनके अच्छे ताल्लुक नहीं थे इन्होंने एक अपनी जो लॉबी मैंने बताया ना कि बाहर की बरतानिया की लॉबी उसके जरिए अपनी कंपेन शुरू की और इन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ बंबई के लिए यानी हाई कोर्ट ऑफ बम्बई के लिए अपनी कोशिशें शुरू कर दी थी और इनको वो सपोर्ट मिली भी और ये बने भी थे और इस लियोनार्ड स्टोन जो थे इनको वहां से बर्खास्त भी किया गया था और इन्होंने पूरी कोशिश की इनके साथ मामला खड़ा रहे तो कायद आजम इनके साथ ना मिस्टर लिनॉर्ड के साथ खड़े रहे मगर बहरहाल वो मामला हुआ तो लिनोड ने कोशिश ये भी की कि वो किसी तरह चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट बन जाए क्योंकि उस वक्त यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस कोई नहीं था मगर कायद आजम ने बहुत अच्छे तहत तरीके के साथ उनको ये मना कर दिया इस सारे खेल के अंदर एम सी चागला को ये भी टोपी दी कि आपको चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान क्योंकि वहाँ पे कोई नहीं है तो वहाँ पे आपको अपॉइंट करा दिया जाएगा ये इनकी कोई मुशावरत हुई कुछ मामलात हुए मगर वो हो नहीं सका सकायदेजम ने उनको साफ मना कर दिया कि हम आपको बताएंगे उस वक्त हमें जरूरत नहीं है वो भी पूरी एक पूरी एक हिस्ट्री है और चागला किसी तरह चाहते थे कि कायद अजम रमत यानि मोहम्मद अली जना किसी तरह इनको अपॉइंट कर लें ताकि वो सीट खाली होगी और वो वहाँ पर जाके बैठेंगे और इनको आगे हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर ट्रांसफ़र कर दिया जाएगा मगर वो चीज़ हो नहीं सकी थी उसके लिए उनको परेशानी हुई तो ये कई महीने इस तज्जुब का शिकार आए तो चागला के दिल में बहुत सारी कदवतें थी मोहम्मद अली जनाह के ख़िलाफ़ तो जिसका वब्बार उन्होंने अपनी बुढ़ापे में आखिरी उम्र में बनाया और फिर किसी भी इंसान की एक मौत के मामला होते हैं ना वो देखा जाता है कि वो किस तरह होते हैं आखिरी ज़माने के तलकान आखिरी जमाने में यानी किस तरह के मामला तो इनको चार हार्ट अटैक्स हुए थे एम सी चावला को नाइनटीन एटी वन तक और इनकी डेथ एक क्लब के अंदर हुई थी ये सक नशे में भी थे मतलब पीपला के कहते और इनके लिए बात घुमाई जाती है कि इनका ड्रेसिंग रूम में इनकी डेथ हुई थी वहाँ पे वो फिसल के गिरे थे जबकि वो ड्रेसिंग रूम में नहीं वो वॉशरूम के अंदर फिसल के गिरे थे और वहाँ पे इनकी डेथ हुई थी किस हालत में हुई थी तो प्लीज़ कैद अजम रहमत आ शहादत सब जानते हैं किस तरह हुई है जो भी मामला रहे उनके साथ तो ये मैंने सारी आपको खोल के रख दी तो एम सी चाकला वो कैरेक्टर हैं जिन्होंने क़ायद अजम को नाइनटीन सेवनटी थ्री के बाद गंदा करने की कोशिश की और हमारे सो कॉल्ड उन्होंने इस चीज़ को बहुत हवा दी है और इस बात को पकड़ के हिंदुस्तान के बहुत सारे तारिकदानों ने इस चीज़ को रगड़ा है जबकि मैं इस मामले में गांधी जी को सलाम करता हूँ कि उन्होंने कभी भी कायद अजम का कोई कैरेक्टर ऐसा नहीं किया ना कायद अजम ने उनका किया हालांकि बहुत ज़्यादा सियासी उनकी आपस में लड़ाई थी हरीफ थे ये मगर इस तरह का कभी मामला नहीं हो बल्कि इनकी कुरबत हमेशा अच्छी रही है हाँ वो खिलाफत ओस्मानिया के ग्रूप के बाद जिस वक्त वो मामला हुए उस वक्त थोड़ा सा उनके साथ एक मामला हुआ था गांधी जी के साथ मगर वो इस लेवल पर नहीं गया था तो एम सी को याद रखें और ये वो शख्स थे कि जिन्होंने अपनी वसीयत में कहा था कि इनको इस्माइली कम्युनिटी या इस्माइली मुसलमानों की तरह इनको दफनाया नहीं जाए बल्कि इनको जला के राख कर दिया जाए और इनकी वसीयत पे अमल भी किया गया था तो इसको इसलिए इनको दफनाया नहीं गया था जला के राख किया गया था तो इससे आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि ऐसा शख्स जिसके दिमाग में इस तरह के मामला हों जीनियस ईल जीनियस होता है जाते हैं लोग बहुत आगे तक जाते हैं और हमारे आगे पीछे मिसालें बिक्री पड़ी हैं मगर अब फैसला आपके हाथ में है वीडियो पसंद आई है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा इन शाला ताली रमज़ान की चांद रात से मैं रसोल सल वम के ऊपर वीडियो लेकर आऊँगा तो वो आपको ज़रूर पसंद आएगी और वो वीडियो इनशाला तसलसिल से चलेगी कोशिश करूँगा कि ज़्यादा तवील ना हो ताकि आप लोगों को बोरियत का एहसास नहीं हो रोज़े में मगर इन सीरत के हवाले से भी हम अब काम करेंगे और कायद नज़म के हवाले से मैं थोड़ा सा स्लो हूँ क्योंकि रमज़ान में थोड़ा सा टफ हो जाता है अपना अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा मोहब्बतों का बहुत शुक्रिया कमेंट्स में बड़ा मज़ा आता है और जो बहन भाई तनकीद करते हैं बुरे अल्फ़ों के साथ मेहरबानी है उनसे कि प्लीज़ दलील के साथ बात किया कीजिए अच्छा लगता है तनकीद बरह होनी चाहिए मेरी भी और फिर मैं आप भी करूँगा अल्लामिक वरहि वबरकता pakistan's in okay she's a very they are a very private family और आम, वो उन्होंने इतने साल उन्होंने यू नो कोई कभी एक आध उनका इंटरव्यू है वो भी बड़ा उन्होंने उसमें बड़े ग़ुस्से दो चार चीजें क्लियर करने की क्योंकि जहां बात है अपने वालिद के बारे में पढ़ती होंगी कोई कोई कुछ कह रहा है तो गालिबा उस जमाने में किसी ने ये बात चली थी या किसी ने कहा था कि जी जो थे, वो आ, आ, पोक खाया करते थे तो या या उन्होंने बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं तो उन्होंने उसके जवाब में कहा था कि ये जो लोग जो मेरी वाल तो कभी मिले नहीं हैं और कभी जो इन इनको जो उनको जानते ही नहीं थे उन्होंने इस तरह की जब बातें लिखते हैं यू नो तो मुझे बहुत दुख होता है और उनको इन, इनको पता होना चाहिए कि इस्लाम में खाना हराम है यानी उन्होंने क्लियर कर दी बात कि उनके जो आ, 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 उनके जो वालद थे वो बोल मुस्लिम तो ये मुझे लगा और दूसरी बात